बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तकरीबन 2 दिन 3 दिन पहले मेरी कमर में शदीद दर्द शुरू हुआ। तो वो दर्द की नौइयत ये थी कि मैं रुकू में जब नमाज़ में जाता हूँ तो मुझसे रुकू में नहीं जाया जाता। जिस तरह थोड़ा ज़्यादा रुकू में जाने लगता हूँ तो और तकलीफ़ बढ़ती यहाँ तक जाऊँ तो बस में नहीं रहता, बल्कि मैं यहाँ तक रुकू में जाकर और फिर अपने घुटने मोड़कर इस तरह 2 दिन से मैं रुकू में जा रहा हूँ। कमर में शदीद तकलीफ़ है, करवट पर भी चैन नहीं आता, सीधा लेट रहा हूँ तब भी चैन नहीं आ रहा, कमर के बिल्कुल निचले हिस्से में। तो हमारे भाई हैं जुनैद, मैंने इनको बुलाया, ये इसकी एक्सरसाइज़ ये जो करवाते हैं वो ये अभी आपको बताएंगे। तो उससे इंशाल्लाह ये ट्रीट हम करते हैं। अल्लाह के हुक्म से उम्मीद है पूरी कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इस तकलीफ़ में आराम अता फ़रमाएंगे। वीडियोस मेरी कुछ देखी होंगी कायरोप्रैक्टिक के हवाले से, जो मैनिपुलेशन हम करते हैं बैक एक और सर्वाइकल के हवाले से। तो अभी मुझे मौलाना साहब ने बुलाया, इनकी बैक में कुछ इशू था, पेन हो रहा था बहुत ज़्यादा कल रात से। तो अभी अवेलेबिलिटी हुई मेरी, मैं यहाँ पर आया हूँ। असेसमेंट करके इनको चेक करेंगे कि आया ये मसल स्पैज़म है, क्योंकि उन्होंने बताया कि थोड़ा सा मोटरसाइकिल की इनकी रनिंग ज़्यादा हो गई थी, जिसकी वजह से इनको पेन उठा काफ़ी और रात से तकलीफ़ में। तो प्री सेशन असेसमेंट करके उसमें पता चलेगा कि क्या ये इनके मोहरों का कोई इशू है, डिस्क बल्ज का कुछ चक्कर है, या ज़्यादातर जो होता है वो मसल स्पैज़म का चक्कर होता है। तो वो भी चेक कर लेंगे कि क्या आया ये मसल स्पैज़म है या कुछ और इशू है। राइट साइड जो है आपकी शॉर्ट आ रही है, यहाँ पर अगर हम कैमरा फिलहाल ला नहीं सकते, फिक्स है, तो मैं दिखा देता आपको लाके। थोड़ा सा डिफरेंस आ रहा है, ये एट टाइम्स हो जाता है। देख सकते हैं राइट साइड इनकी थोड़ी शॉर्ट है, जिसकी वजह से ये प्रॉब्लम पॉसिबली हो सकती है कि ये कॉज कर रहा हो ये पेन। मसल्स को रिलैक्स करने की जो टाइटनेस हो रही है बस ये ज़रा सा सांस लें, छोड़ें, सांस लें, छोड़ें, सांस लें, छोड़ें। रिलैक्स हो जाए सीधा। हम इसी तरह से दूसरी तरफ टर्न हो जाए। पूरी बैंड हो जाएगी, स्ट्रेट हो जाएगी, ठीक है, शोल्डर ब्लेड पाएंगे। बस रिलैक्स हो गए, टोपी उतार लें, सांस लें, छोड़ें, सांस लें, छोड़ें,
ठीक है, इनको बस टाइट रखना, ये चीज़ें ढीली रहेंगी। ठीक है, मैं करूँगा ये यहाँ से हाथ डाल के आपको ऊपर की तरफ उठाऊँगा। उठना नहीं है आपने, जिसमें थोड़ा सा पुल करूँगा इंशाल्लाह बट बैक के लिए होता है। ठीक है जनाब, अभी आप रिलैक्स हो जाएं, बैठ जाएं और बताएं किस तरह का। अभी आप थोड़ा सा खड़े हो जाएं, पहले ना थोड़ी वॉक कर लें, थोड़ा सा कुछ स्टेप्स वॉक कर लें। पंखा चला देते हैं हम, गर्मी ठीक ठाक हो रही है। अब थोड़ा सा जो आप बता रहे थे कि रुकू में जाते हैं तो वो चेक करेंगे कितना पेन जो है आपका कम। अच्छा, अभी कितना है? ऑन है। गर्दन से लेकर पाँव तक कट के सारे निकले और सारी हड्डियां अपने आगे पीछे की हैं, हिलाई हैं, क्या किया। तो अभी ये हुआ है कि मुस्तकिल जो मेरे दर्द था, सिर्फ कमर सीधी थी इतनी देर जो है वो दर्द नहीं होता था। थोड़ा सा झुकूं हिलूं जुलूं जो भी दर्द हो रहा था। अभी मैंने 2-3 कदम यूँ उठाए, उस पर अल्हम्दुलिल्लाह मुझे दर्द नहीं हुआ। और मैं रुकू में जाके दिखाता हूँ, देखें कल किस तरह मैं जाता था। कल मैं रुकू में यूँ जा रहा था, घुटने भी थोड़े फोल्ड कर रहा था और कमर इससे ज़्यादा नहीं झुक रही थी मेरी। आज अल्हम्दुलिल्लाह अभी इनके करने के बाद यहाँ तक मैं मुकम्मल रुकूँ। इस वक्त मुझे हल्की सी तकलीफ़ है लेकिन मैं इतना जा सक रहा हूँ। कल इतना भी आना मेरे बस में नहीं था, बर्दाश्त नहीं हो रहा था, तो मैं इतना झुक रहा था और घुटने फोल्ड करके हाथ फिर घुटनों तक पहुँचा रहा था। ये अल्हम्दुलिल्लाह अभी के अभी मुझे जो फ़र्क महसूस हुआ वो मैंने आपको बताया। देखिए असल में होता ये है कि थोड़ा सा टाइम लेती है ये चीज़, क्योंकि ये जो है आपका वो एक्यूट पेन है और एक्यूट पेन थोड़ा सा टाइम लेता है रिकवर होने में। बहुत ज़्यादा नहीं लेता लेकिन थोड़ा सा लेता है। ये अभी जो आपने इंस्टेंट फ़र्क बताया कि थोड़ा सा आपका कम हुआ है पेन, ये इंशाल्लाह थोड़ी देर के बाद, अभी तो मिनट हुआ होगा शायद या 2 मिनट हुए होंगे हमारी एडजस्टमेंट को ख़त्म हुए हुए, तो उसमें हमें ये करना है कि अभी थोड़ा सा प्रिकॉशंस होती हैं, कुछ भारी वज़न वगैरह नहीं उठाना, बहुत ज़्यादा झुक के स्ट्रेट होकर नहीं उठाना कोई भी चीज़। अगर उठाना है कुछ, अगर कोई वेट मजबूरी है उठाना पड़ गया तो आपको अपने घुटने बैंड करके उठाना है, जिस तरह से तरीक़ेकार होता है वज़न उठाने का। और मैट्रेस जो है वो स्प्रिंग मैट्रेस यूज़ ना करें, कोशिश करें कि ज़मीन पे सोएं 1-2 दिन, और ये इंशाल्लाह 2 से 3 दिन के अंदर ये चीज़ बिल्कुल ही इंशाल्लाह ख़त्म हो जाएगी। सेक्शन हमें करना होता है लास्ट में। ये इसमें ये होता है कि ये जो आपका एक्यूट पेन है, एक्यूट पेन का मतलब ये होता है कि ये एक्सीडेंटल पेन है, बहुत करीब में ये पेन हुआ है। पुराना पेन जो होता है वो क्रॉनिक होता है, और क्रॉनिक पेन के अंदर ये मसाइल थोड़े से लंबे चलते हैं, तो उसमें हम रिकमेंड करते हैं कि थोड़ा ज़्यादा सेशंस लगते हैं उसके अंदर, लाइक 5, 6, 10 तक सेशंस चले जाते हैं डिपेंडिंग ऑन द कंडीशन ऑफ द पेशेंट। तो ये डिपेंड करता है। अब जैसे आपका जो मसला है वो मेरा नहीं ख़्याल कि तीसरे पे भी जाएगा
मेरे ख़्याल से इंशाल्लाह जो 2 से 3 दिन के बाद जो सेशन होगा उसमें इंशाल्लाह ये कवर हो जाएगा इंशाल्लाह। तो बाकी का जो भी होगा उसके फ़ीडबैक हम आगे बता देंगे आपको इंशाल्लाह। मेरी ख़ुद की जो तबीयत है वो घर वालों ने भी मशवरा दिया था कि आप पेन किलर इंजेक्शन लगवा लो या दवाई वग़ैरह ले लो। तो मेरी अपनी तबीयत है कि मैं ज़्यादा उस तरफ जाता नहीं हूँ, तो इसीलिए मैंने रात भी दर्द बर्दाश्त किया। आज इनको बुलाया था, इन्होंने टाइम निकाला, माशाल्लाह आए। तो अभी अल्हम्दुलिल्लाह सिर्फ़ इस सेशन में ही मुझे अल्हम्दुलिल्लाह बहुत फ़र्क महसूस हो रहा है। तो ये अल्लाह का शुक्र है अल्हम्दुलिल्लाह। अल्लाह आपको जज़ाए खैर दे, अल्लाह आपको तरक्कियाँ अता फ़रमाए। जज़ाकुमुल्लाह।